إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها إلى آخر الآية ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم صنفان من أهل النار لم أرهما رجال معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسلمة البخت المائلة لم يرحن رايح الجنة وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا أو كما جاء في الحديث رواه مسلم حاضرین جمعہ خواتین اسلام حمد و ثنا کے بعد میں نے سورہ نساء کی آیت تلاوت کی ایک ٹکڑا اس کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مسلمان عورتیں سے کہو کہ اپنی زیب و زینت کو ظاہر نہ کریں مگر جو کھل جائے یا مجبور ہو جیسے ہاتھ ہے پاؤں ہے اور ان کو چاہیے کہ پوری طرح اوڑھ کر رہے حدیث بھی پڑھ کر سنائی میں نے جو مسلم کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسلمانوں میں دو قسم کے لوگ جہنم کو جائیں گے میرے زمانے میں نہیں ہے وہ میں نے ان کو نہیں دیکھا میرے بعد پیدا ہوں گے وہ دو قسم میں سے یہ قسم مردوں کی اور یہ قسم عورتوں کی مرد ان کے ہاتھ میں چھڑیاں ڈنڈے ہوں گے لوگوں کو مارتے رہیں گے بلا وجہ روب داب جمانے کے لیے اپنا عہدہ بتانے کے لیے اس کو مارا اس کو مارا ایسے لوگ جنت کو نہیں جائیں گے مسلمان مارتے لوگوں کو ظلم سے یہ عورتیں بھی جنت کو نہیں جائیں گی وہ کون عورتیں ہیں کنیسا عورتیں کاسیاتن ڈریس پہنتی ہیں پھر بھی ننگی معلوم ہوتی ہیں ننگی اس طرح ایک دم ٹائٹ لباس پہنے یہ کہ چیز نظر آئے ران کتنی موٹی ہے سینہ کتنا چوڑا ہے سب ایسا ایک دم یا بالکل باریک کپڑا پورا بدن جھلکتا ہے مائلہ تم دوسروں کی طرف جھکیں گی یعنی فیشن بتائیں گے ان کو مومیلات تاکہ لوگ بھی ان کو دیکھیں ان کے فیشن کو دیکھیں ان کے سر پر بڑے بڑے چھونڈے ہوں گے جیسے اونٹ کے پیٹ کے اوپر ہوتا ہے کوہان ویسا یہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی جنت کو جانا دور کی بات ہے جنت کے قریب بھی نہیں جائیں گے جنت کی خوشبو کتنی دور سے سنگائی دیتی ہے خوشبو بھی نصیب نہیں ان کو عورتوں کے احکام مسلسل بیان کیے جا رہے ہیں
कि औरतों के लिबास की बहुत एहतमाम औरतों को करना चाहिए अपने लिबास का, उस सिलसिले में बहुत सारी बातें हमने बताई। औरत पेंट पहन सकती है क्या, उसको जीन कर लीजिए कुछ और कर लीजिए, तो मालूम हुआ कि यह मर्दों का जो लिबास होता है वो औरतें नहीं पहन सकती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई उन औरतों पर जो मर्दों की तरह ड्रेस पहनती हैं, उन मर्दों पर लानत फरमाई जो औरतों की तरह ड्रेस पहनते हैं। मर्दों की तरह औरतें ड्रेस पहनने का सब जानते हैं, ऑफिस में जाने वाले लड़कियां इधर उधर और जो कारोबार के दुकानों कानों में रहती हैं वो सब पेंट भी बुशर्ट भी ये भी वो भी पहन कर रहती हैं, बहुत सारी लड़कियां ऐसे करती हैं। कहा ये मर्दों का लिबास है, ये औरतें नहीं पहन सकती। मर्द ऐसा लिबास पहनता के पहन के औरत मालूम होता है, नक्शोनिगार वाला फूलों वाला बड़े बड़े बाल रखता है, ऐसा होता है। कहा अल्लाह की लानत है इसे लोगों पर, और लानत का मतलब है कि अल्लाह की नज़र से गिर गई, अल्लाह की रहमत कभी उन पर नहीं होगी। लिहाजा इसका ख्याल करना चाहिए कि हमारा लिबास कैसा होना चाहिए। इससे पहले शायद मैंने कहा था कि कुछ लड़कियां ये पूछती हैं कि हमारे शौहर की ख्वाहिश होती है कि हम लोग पेंट पहन के बताएं उनको उस तरह करें। शौहर अगर कमरे में कहता है तो मैंने कहा जायज़ है शौहर के लिए, बाहर नहीं। अगर चेके घर में सिर्फ माँ बाप हैं भाई भाई हैं नहीं तब भी जायज़ नहीं। उसमें हदीस भी आती है जैसे अभी मैंने पढ़कर सुनाई ना, अल्लाह की लानत है औरतों पर जो मर्दों का ड्रेस पहनती हैं। हाँ, ये औरतों के लिए इजाज़त है शौहर के सामने इस तरह का कोई भी ड्रेस पहनकर वो निकाल देंगे करेंगे बाहर आए तो, उनके लिए मैंने कहा कि इजाज़त है और उलमा ने भी इसकी इजाज़त दी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सात चीज़ें, और बाज़ हदीस में आया पांच चीज़ें फितरत हैं, इंसान उनको करता है करना चाहिए। उनमें से कुछ बातें ये थीं, नाखून काटना, ये औरतों के लिए भी है मर्दों के लिए भी है। नाखून काटना, भूल गए देर हो गई क्या भी हुआ 40 दिन की इजाज़त है, उसके बाद नहीं, ज़रूर काटना। ये मर्दों के लिए भी औरतों के लिए भी दोनों के लिए है। दूसरी बात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बगल के बाल निकालना, ये भी मर्दों के लिए औरतों के लिए है। मर्दों के बाल ज़्यादा निकलते हैं, औरतों के बाल कम निकलते हैं, कभी निकलते भी नहीं ऐसा है, लेकिन ज़रूर निकालना बगल के बाल। छोड़ गए छोड़ गए छोड़ गए 40 दिन, उससे ज़्यादा नहीं छोड़ सकते, गुनाह हो जाता। हर हफ्ता हर जुमे को निकालें अच्छा है, हर जुमे को नाखून काटें अच्छा है। इसी तरह पेशाब की जगह शर्मगाह के बाल निकालना, ये मर्दों के लिए भी औरतों के लिए भी दोनों के लिए है। ये भी वही, ज़्यादा भूल गए कुछ भी हुआ 40 दिन, उसके बाद एक दिन भी नहीं करना, निकालना उसको, ये शरीयत ने हुक्म दिया। और बाकी कुछ बातें ऐसी हैं, जोड़ों का धोना वो भी मर्दों के लिए औरतों के लिए है, जैसे वज़ू वगैरह में धोते हैं जोड़ वगैरह। फरमाया नाक के बाल निकालना, मर्दों को नाक में बाल निकलते हैं, कहाँ निकालना उसको। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अल्लाह के रसूल ने तो नाक के बाल भी बगल के बाल भी उखेड़ने के लिए कहा, खींच कर निकालना। इमाम शाफी कहते हैं बहुत तकलीफ़ होती है लेकिन सुनना चाहिए, ये बोलते वैसे करते थे, खींच खींच के निकाल के नाक के भी और बगल के भी, उससे बीमारी जाती है। ये
मूंछों का तराशना, ये भी औरतों के लिए नहीं मर्दों के लिए है। मूंछें बड़ी बड़ी नहीं रख सकते इस्लाम के अंदर, मूंछें भी छोटी रखनी चाहिए। और अगर कोई आदमी पूरी तरह मूंछें मुड़ा देता है तो कुछ लोगों ने कहा जायज है, लेकिन ऐसा नहीं कि दाढ़ी और मूंछ सब मिटा दे, ये हराम है। दाढ़ी के बाल तो रहेंगे, मूंछ उसको मुड़ना चाहिए, या कुछ लोगों के पास नहीं तो कतरना चाहिए, ये सिर्फ मर्दों के लिए है। और कुछ बाल हैं वो निकालो नहीं निकालो कोई बात नहीं, लेकिन बाज मरतबे उनका निकालना ज़रूरी है। मर्दों के सर के बाल जितने लंबे चाहे छोड़ें, एक मीटर दो मीटर भी अगर चाहे तो मर्द छोड़ें कोई बात नहीं, इजाज़त है। लेकिन उम्र को हज को गए तो निकालना वो बाल ज़रूरी हो जाता। इसके खिलाफ और सर चाहे तो आदमी मोड़ भी सकता है, उम्र को जाएगा हज को जाएगा तो जब तक तो मुड़ता है, घर में भी ऐसे कर सकता है बस्ती में रहते हुए भी। औरत हर किस सर नहीं मुड़ेगी और बाल भी नहीं काटेगी, उम्र में हज में जाएगी तो सिर्फ एक इंच बाल काटेगी बनता है। आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद बाल काट ली, बड़े बड़े बाल थे, कहा कि अल्लाह के रसूल ही नहीं तो मुझे इतना गम है, लेकिन जायज़ नहीं हो, जैसे जिसको गिरदा गिरदा कहते हैं ना, औरतों के लिए जायज़ नहीं, मर्दों के लिए जायज़ है। अब इसके खिलाफ दूसरे बाल हैं औरतों के या मर्दों के, उनके निकालना जायज़ है क्या? जैसे किसी औरत को दाढ़ी निकल जाए, करोड़ों में किसी को ऐसे होता, औरतों को जो कैल्शियम बहुत ज़्यादा हो जाता है ना, दाढ़ी निकल जाती, वो निकाल सकते क्या? कहाँ निकाल सकते, मालूम ही होना चाहिए कैसे बाल निकालते हैं, और ज़्यादा काले बाल निकलते औरतों को, इसलिए उसको किसी तरह काट वाट के ठीक करें तो ताकि उनके शौहर उनसे राज़ी रहें, जायज़। मूंछों के बाल औरतों के लिए नहीं निकालना चाहिए, हाँ बुरा लगता है काले बाल हैं उसको निकालना जायज़। पाँव में हाथ में बाल निकलते हैं, आप इनको जानते हैं, बाज औरतें रहते हैं बहुत बाल रहते हैं पाँव में, मर्दों को ज़्यादा रहते हैं, औरतों को बहुत कम रहते हैं। पैरों में बाल नीचे के हिस्से में, एक मालामत ये भी है कि जिस औरत या लड़के के नीचे पैर में बाल मोटे मोटे काले काले हों तो उसका मतलब ये है कि बहुत ख़राब औरत है वो, यानी ख्वाहिश मर्द की बहुत ज़्यादा उसे, यानी दो तीन मर्द भी हो तो उसे इत्मीनान नहीं होगा, वही से औरत को इसे होता है बहुत कम। औरत सादा औरत है बेचारी, वैसे कुछ नहीं है, पैर में निकले बाल जैसे रान के नीचे से बाल निकले वो निकाल सकती क्या? हाथ में भी ऐसे बाल मर्दों को तो निकलते हैं, आई भी नहीं, औरतों को बाल हो तो वो तो अजीब लगता है ना, इसलिए ये मसला ऐसा है कि शरीयत में नहीं बताया गया कि बाल निकाल सकते क्या औरतें। याद रखना चाहिए कि जो भी बाल ब्लेड से निकालेंगे और भी सख्त बाल आएंगे, इसको हमेशा याद रखना चाहिए, इसलिए उलमा ने कहा निकाल सकती है, पैर के बाल भी और हाथ के बाल भी निकाल सकती है औरत, शरीयत में कुछ भी नहीं कहा गया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह ने कुछ मसले क्लियर कट बता दिए हराम और बाकी मसले को बता दिया क्लियर कट हलाल, और कुछ मसले ऐसे हैं कि अल्लाह ने कुछ भी नहीं कहा, मैंने भी कुछ नहीं कहा, तो ऐसे मसले में तुमको गोया इख्तियार चाहे करे चाहे नहीं करे। अब मर्दों के लिए कि सीने में बाल निकलते हैं बाज लोगों को, बहुत लोगों को निकलते हैं, तो सीने के बाल मर्द निकाल सकते हैं, औरतों को नहीं निकलते, मर्दों को निकलते हैं, सीने के बाल निकाल सकते हैं क्या? वही मसला कि साहब पैर के बाल निकालने की इजाज़त है, वैसे सीने के बाल भी चाहें तो निकाल सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। तो बालों के ताल्लुक से इतनी बात हुई ना,
अब वो जो बाल नहीं निकालना हराम है औरतों के वास्ते, वो क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लानल्लाहुल वासिलता वल मुसिलता वल मुस्तौसिलता वल नामिसता वल मुतनम्मिसता वल मुतनम्मिसता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई उन औरतों पर जो के काले दाग बैठाती। आप बहुत सारे लोगों को देखोगे हाथ में काले दाग बैठाते हैं, गैर मुस्लिम, कोई बिच्छू बनाता, कोई तारा बनाता, कुछ भी बनाते। कहा ये हराम है, ना चेहरे पर, ना बदन पर, ना कल्ले पर, जायज नहीं। इसको बोलते पच्चा, गुदना बोलते, थोड़ा सा खून निकाल के उसमें काला पाउडर सुरमा भर देते, वो फिर वैसे जम जाता, निकलता ही नहीं। वो काट कर चमड़ा निकाले तो निकलता। कुछ औरत को अगर ऐसा है कि साहब मेरे शोहर को ख्वाहिश है कि ज़रा कल्ले में काला कुछ रहना, वो कर सकती क्या? नहीं कर सकती। आम तौर पर अरब में ऐसा रिवाज था, बच्ची को संवारते, बच्चियों को सब संवारते, उनकी माएँ बच्चों को नहीं करते, बच्चियों को करते, कंघी करते, तेल लगाते, चेहरे में पाउडर लगाते, फुलां करते ना, आखिर में क्या करते, ये एक बोट लगा देते लड़कियों को, बच्चियों को। वो क्या, नज़र पड़ी तो काले को ऊपर पड़ेगी, नज़र नहीं लगेगी, ऐसा अकीदा। ये जायज़ नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। उसकी वजह से नज़र चले जाती क्या? जिसको अल्लाह ने लिखा है नज़र लगना, लगेगी उसको, लिहाजा ये नहीं करना चाहिए। बच्चियों को संवारने के बाद देखे होंगे आप, मुसलमान औरत ऐसे करते ना, जायज़ नहीं। अब शौहर को ये पसंद है कि तुम्हारे जो आँख के ऊपर के अबरू के बाल हैं ना, ज़रा मोटे हैं, इसे तुम बारीक कर लो। वो लड़की क्या करती है, अपने शौहर को राज़ी करने के लिए उसको बारीक कर देती दोनों तरफ। कहा हराम है ये, जायज़ नहीं, शौहर चाहे तो नहीं कर सकती। ये है कि साहब अपने अल्लाह ने हमको जो पैदा किया उसको हम बिगाड़ रहे हैं। तो बिगाड़ने में कुछ चीज़ें आती और कुछ फितरत में है। उसको मैंने कहा कि साहब बिगाड़ने में नाखून भी आता, छोड़ देना, वैसे वैसा नहीं है जो शरीयत में बताए उनको बताते हैं। तो कहा अल्लाह के रसूल ने ये हराम है अबरों के बाल को बारीक करना। उसी तरह चेहरे पर बाल आते, छोटे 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 बाल आते, वो हमेशा नोचते रहते औरतें लड़कियाँ। कहा हराम है ये, अन्नामी स्वच्छ, कहा जायज़ नहीं तुम्हारे लिए, इसका भी ख्याल करना चाहिए। दूसरा मतलब नामिसात का ये भी हुआ कि औरतें दांत उनके बराबर नहीं हैं, ज़रा निकल जाते बाहर के दांत, खाने पीने तकलीफ़ होती है, ठीक कर सकते, डेंटिस्ट के पास जाके वो बैठा के थोड़ा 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 करके ठीक बना देता है, ये जायज़ है। अगर तकलीफ़ हो खाने पीने में, कुछ भी तकलीफ़ नहीं है, कुछ भी नहीं है, नहीं कर सकते। कई लोग हो सकता है कि देखो अरे रे उसके बाद निकल दांत निकले भी, उन्होंने शादी नहीं करता, हो सकता है ऐसा, लेकिन तकलीफ़ है खाने पीने में, पढ़ने में, हाँ साहब बहुत दांत ठीक कर सकते हैं, लेकिन रिश्ते के लिए, शौहर के लिए वो दांत को नीचे नहीं दबा सकते। देखो दूसरी बात ये होती है औरतों के दांत, मर्द तो ये काम नहीं करते, औरतें करती हैं, सब दांत जम कर हैं, जितनी उम्र होती दांत सब जमते जमते एकदम जम जाते। ज़रा 10-12-15 साल की लड़की रहती है ना, उसके दो दो दांत के बीच में ज़रा ज़रा सा गैप रहता, वो देखकर समझते हैं वो जवान लड़की है भाई नहीं। अब ये क्या करती, बुढ़ी हो गई 40-50 साल की,
डॉक्टर के पास जाके दांत छीलती है, दांत को ज़रा बारीक बनाती और दो दो दांत के बीच में थोड़ा थोड़ा गैप रखती, कहा ये भी हराम है, अल्लाह ने तुमको जो पैदा किया दांत दिए उसको तुम हुस्न के लिए खूबसूरती के लिए बिगाड़ते, जायज़ नहीं। कितनी चीज़ें शरीयत के अंदर बताई गई हैं, देखिए इन सब बातों का ख्याल करना एक इंसान के लिए, एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है। इसलिए हम आम तौर पर यह कहते हैं कि जुमे के खुतबे में सिर्फ अहकाम बयान करना, क्या करना क्या नहीं करना, फजीलत बयान किए, किस्से बयान किए, कहानी बयान किए, ज़ोरदार लेक्चर दिए, मुझे कभी पसंद नहीं आता। मैं हमेशा अहकाम बयान करने की कोशिश करता, शरीयत के अंदर ये बातें हैं, मर्दों के लिए ऐसा है, औरतों के लिए ऐसा है, इसका ख्याल करना चाहिए। तो बालों के ताल्लुक से शरीयत के अंदर औरतों के ताल्लुक से कितनी बातें बताई गई हैं, इसका ख्याल करना चाहिए। बालों के ताल्लुक से एक बात ये भी है, औरतें अपने बाल पर कलर लगा सकती, क्या बाल काले होते हैं आमतौर पर, इसलिए कि अकीका करते ना, तब वो बाल निकाल देते तो उसके बाद काले बाल आते। बच्चों को तो निकालना अकीके में बाल, बच्ची को निकालना क्या? उलमा ने कहा नहीं, बच्ची को नहीं निकालना, छोड़ देना, अरे सातवें दिन अकीका करे ना, हाँ अकीका करो, बाल निकालना नहीं, सब नहीं बोलते, कुछ उलमा कहते नहीं बच्ची का बाल नहीं निकालना। अल्लाह के रसूल ने लड़कियों औरतों के बाल मुंडाने से मना किया है, वो भी औरत लड़की है, मत मुंडाओ उसका बाल। कुछ लोगों का ख्याल ऐसा है, वरना ज़्यादातर कहते हैं कि सब एक बार बच्चे का बाल मुंडा देना, ठीक है काले बाल आते हैं, काले बाल में कोई रंग लगता नहीं। लेकिन आजकल मेहनत करके कोशिश करके नौजवान लड़के अपने बालों पर कलर लगा लेते, मेहंदी लगा के क्या करके, ये मुसलमानों का फैशन नहीं है। बालों को जो अल्लाह ने काले बनाए उनको किसी तरह कलर करना जायज़ नहीं इस्लाम के अंदर। ये जो भी दूसरी कौमों का कल्चर है, उनकी आदत है, उनका फैशन है, हम उसको नहीं अपना सकते, जायज़ नहीं। बाल सफ़ेद हो गए, हाँ औरत हो मर्द हो कलर करो, कलर करना अच्छा है, सुन्नत है एक तरह से। अल्लाह के रसूल ने फरमाया यहूदी कलर नहीं करते, तुम कलर करो। कौन सा कलर करें? पीला, लाल, काला, जिसको ब्राउन कहते हैं, लाल करो, काला नहीं, काला कलर लगाना जायज़ नहीं, ना औरत के लिए ना मर्द के लिए जायज़ नहीं उनके लिए लगाना। तो काले बाल को दूसरा रंग करना वो ठीक नहीं है, वो फैशन है दूसरों का। सफ़ेद बाल को, हाँ बूढ़ी हो जवान हो मर्द हो औरत हो, मेहंदी लगाए कलर लगाए कुछ भी करे जायज़ है कलर, काला कलर से मना किया। फतह मक्का फतह हुआ तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के वालिद उनको उठा कर लाए, बूढ़े एकदम उनको उठा कर लाए, पूरे सर के बाल बर्फ़ की तरह हो गए थे सफ़ेद। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कलीमा पढ़े आकर, उस वक्त तक अबू बकर सिद्दीक़ थे बड़े मुसलमान, उनके वालिद काफिर और अल्लाह के रसूल के दुश्मन, गाली देते थे अल्लाह के रसूल को, मारे भी अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मरते भी उनको चेहरे पर नहीं मारेंगे, कहीं सरवर पर मारे होंगे, अल्लाह के रसूल को नहीं मारना जी। तो उनको लाए तो कहा कि गैरो विषय व जनीबो सवाद, इनके बालों को कलर कर डालो भाई, एकदम आइस की तरह पूरा चेहरा कैसा है, तो इनका बोले काला नहीं करना जी इनके बाल को, ऐसे बोले। तो काला कलर जायज़ नहीं। तो औरतों के ताल्लुक से हमने कहा कि साहब उनको चाहिए कि अपने बाल अगर सफ़ेद हैं तो मेहंदी लगाएं, कलर करें, उनके लिए जायज़ है। अगर उनके शौहर कहें काले बाल को कुछ भी दूसरा रंग लगाने के लिए, वो कर सकते हैं क्या? हाँ मैंने एक बात की इजाज़त दी कि पेंट पहन सकती लड़की अपने शौहर के कमरे में,
वैसे ही कलर के लिए भी मैंने कहा कि वो भी जायज़ है, वो भी जायज़ है, कलर कर सकती है काले बाल को वो औरत, ब्रोन वगैरह कुछ भी कर सकती है, हाँ जायज़ है। इसलिए कि सर तो हमेशा छुपाना है ना औरत को, घर में नहीं, माँ बाप के सामने नहीं, भाई के सामने नहीं, मामों के सामने नहीं, चचा के सामने नहीं, सर खुला रहेगा। बाहर जब जाएगी तो ज़रूर सर छुपा कर जाएगी, उसके बाल भी जीनत। इसलिए हम ईद के मौके पर हमेशा मैं कहता कि जो औरतें ईदगाह को आना चाहती हैं उन औरतों को चाहिए कि चोटी डालकर छुपा कर आएँ, बाल ओढ़नी के साथ आएँ, बाल नीचे से खुले हैं हराम है। ईद को आने का थोड़ा सवाब मिलेगा, बाल बताने का ज़्यादा गुनाह मिलेगा। ख्याल करो कितनी औरतें आती हैं हमारे ईदगाह को, ओरे बाल आधा मीटर पौना मीटर बाहर, अरे हराम है ना। ईदगाह को आना अल्लाह के रसूल ने इजाज़त दी, हुक्म दिया बुला कर लाओ, तो बाल खुले लग कर आती, बाल बताते हुए आती, सवाब मिला 20, गुनाह मिला 80। उसी तरह औरतें क्या करती हैं, फूल फूल लगा कर आती हैं चौंडे में, जायज़ है क्या? घर में जायज़ है, बाहर नहीं। ईदगाह को जाओ, कॉलेज को जाओ, दुकान को जाओ, हरगिज जायज़ नहीं। फूल पहनना, फूल लगाना, शौहर के साथ है लगा लो, घर में है लगा लो। वैसे फूल लगाना भी मुसलमानों का फैशन नहीं है, मुसलमान औरतों का नहीं है, ये भी ये इंडिया का ख़ास कल्चर है समझिए, और वही नॉन मुस्लिम का कल्चर है फूल लगाना औरतों का सर में नहीं। तो मालूम ये वहाँ के अल्लाह के रसूल ने फरमाया चोंडा, ये बड़ा चोंडा जायज़ नहीं। पीछे चोंडा लगा लिए ठीक कोई बात नहीं, सर के ऊपर चोंडा लगाती, असली बाल 31% रहेंगे, 70% नकली बाल सब मिला के थवड़ा। कहा कि ये तो जैसे मालूम आता है ऊँट की पीठ के ऊपर एक बड़ा कोहान है। कहा कि ऐसी औरतें जहन्नम को जाएंगी, जन्नत को नहीं जाएंगी। मर्द के बाल बड़े हैं, चोंडा बनकर नमाज नहीं पढ़ सकता। इंडिया में तो मैं देखा नहीं मुसलमानों को बड़े बाल, वो जो दरगाह वाले होते वो बड़े बाल रखते हैं खबर परस्त, उनके बाल, उनको चोंडा रखकर नमाज पढ़ना जायज़ नहीं। औरतें चोंडे के साथ, पीछे चोंडा है ना बाल को लगा के, नमाज पढ़ सकती हैं, कोई हर्ज की बात नहीं है, इसका ख्याल करना चाहिए, इन सारी बातों का ख्याल करना चाहिए। दीन की बातों पर अमल नहीं किए अल्लाह की तरफ से सज़ा आती है, सज़ा आती है हमेशा। सूरह सुभानल्लज़ी पढ़ेंगे ना, अल्लाह ने कहा, हमने यहूदियों से कहा तुम दीन की बातों पर अमल नहीं करोगे, शरारत करोगे अल्लाह के साथ, हम तुमको भेजेंगे दुश्मनों को, हमारे बंदे मार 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 कर तुमको ठीक करेंगे। ठीक करेंगे क्या, ख़त्म करेंगे तुमको। हालांकि यहूदी अहले किताब, अल्लाह उनको तौरात दिया, मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले, उनको कौन मारे? वो जो अल्लाह को नहीं मानता किसी को नहीं मानता, बुत को मानता किसी को मानता, वो आकर मारा मारा मारा, ऐसे मारा। उतनी प्यारी मस्जिद बैतुल मक़दिस की मस्जिद, मस्जिद को तोड़ कर टुकड़े कर गया, सब को मार के यहूदी ख़त्म करके गया। हमको हमको भी ऐसी होगा, अल्लाह की बात पर अमल नहीं करेंगे ना, ऐसे ही जैसे आपकी गफलत की ज़िंदगी है ना, सब सुने कुछ भी अमल नहीं, अल्लाह का डर नहीं कुछ नहीं। आएगी ऐसी हुकूमत मार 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 के सबको ख़त्म, पहले तो नौजवानों को, नौजवानों को पकड़ के बेकार करना उनका काम है दुनिया में। इसी जिस कौम के अंदर नौजवान नहीं रहते सब ख़त्म हो जाता, नौजवानों को ले जाके जेल में डालो, मारो पकड़ो करो ख़त्म। आएगा यहूदियों को सज़ा दिया तो हमको सज़ा नहीं देगा अल्लाह, देगा। फरमाया अल्लाह ताला ने लैसा बि अमानिय्युकुम वला अमानि अहलिल किताब मन यअमल सुअन युज़ा बिह, सूरह निसा के अंदर फरमाया यहूदी होने की वजह से बचा लेंगे, मुसलमान होने की वजह से बचा लेंगे, ईसाई होने की वजह से बचा लेंगे, नहीं,
ہمارے پاس جو قانون ہے ہماری باتوں پر شریعت پر نہیں عمل کرنے والوں کو سزا دے کر رہیں گے دنیا میں بھی. اللہ اکبر. یہودی روئے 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 اتنا روئے معافی چاہے اللہ سے. کتنے سال کے بعد اللہ نے پھر ان کو حکومت دی, آل اولاد آئے, پھر جب پیسے کی سے آگے سب ہو گیا پھر بگڑ گئے. اللہ نے پھر بھیجا, ایسا مارے, دانت توڑے, چہرہ توڑے, فلاں کرے, پہلے سے زیادہ سزا دیا اللہ ان کو. اب یہودیوں کو سزا دے گا دین پر عمل لے کے, ہم کو نہیں دے گا, ہم کو اور بھی زیادہ دے گا. یہودیوں کا درجہ مسلمانوں سے کم, ہمارا درجہ تو اللہ نے بہت اونچا رکھا, خیر و امت بنایا. ہم نہیں کریں گے دین کی باتوں پر عمل تو ماریں گے جی, ان کو ہڈی توڑے تو ہم کو قیمہ کریں گے. آئے گا زمانہ, اللہ نے کہا پھر بھی تم شرارت کرے نا, فساد کرے نا, دین کے باتوں پر عمل نہیں کیے نا, اور بھیجتا ہوں. دیکھو بھیجا اللہ تعالیٰ ایک اور دشمن کو, آ کے ایسا مارا ایسا مارا, چہرے سب بگاڑ کے چھوڑ دیا. یسو وجوہکم, ہاں, گھروں کے اندر گھس کے عورتوں کو لڑکیوں کو مارے پیٹے خیمہ کر کے گئے یہودیوں کو. جی اس وقت دنیا میں سب سے پیارا دین وہی, یہودی سب سے بڑی قوم, اللہ کے چہیتے سمجھے جاتے تھے, اپنے آپ کو چہکاتے تھے, ان کو مارا اللہ. تو سزا اللہ نے کہا ہم سب کو دیں گے, جو بھی دین سے دور ہوتے سب نظر آتا نا آپ کو کیا کیا ہو رہا دنیا کے اندر ہو رہا ہے اس وقت. ہمارے نوجوان جو بگڑے تو کوئی بم رکھتا, کوئی کار چلاتا, کوئی برج کے اوپر لے جا کے دسیوں آدمیوں کو مار دیتا, کوئی پارلیمنٹ کے گھس کے مارتا. نعوذ باللہ. اسلام یہ سکھایا ان نوجوانوں کو پہلے ہم قتل کریں, ہم ماریں تو امن میں رہیں گے, فساد کریں گے تو اللہ کا عذاب آئے گا. تو یہ بڑی لمبی تفصیل ہے. بیدار ہو جاؤ, سنبھل جاؤ, دین کی باتوں پر عمل کرو, نماز کے پابند بن جاؤ. ہم کو اللہ تعالیٰ نے دو بات بتائی, ایک تو یہ کہ جو ہمارے خلاف ہیں, دشمن ہیں, مارتے توڑتے, ان کے واسطے دو چیزیں, دین کے تی عمل کرتے اللہ کی حفاظت آ جاتی, ان تنصر اللہ ینصرکم وہی افضلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعدہ افلا تعقلون. ایک بات تو یہ. دوسری بات, نیک بنے, اللہ سے دعا, اللہ ان کے عذاب سے بچا, اللہ ان کے عذاب سے بچا, ان کی تکلیف سے بچا دے. اللہم لا تسلط علینا بذنوبنا من لا یخافک ولا یرحمنا. اللہ ہمارے گناہ کی وجہ سے دشمنوں کو ہمارے اوپر مسلط نہ کر, تو اسے ڈرتے بھی نہیں, ہم پر رحم بھی نہیں کرتے, مار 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 کے ختم کرتے. ایک طریقہ یہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے, دعا کریں اللہ ہم کو جانتے نہیں, ہم تیری عبادت کرنے والا, ان کے دلوں کو بدل, ان کو ہدایت دے, ان کو دین قبول کرنے کی توفیق. ہاں یہ بھی ایک دعا. کچھ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی, اللہ مکے میں مسلمانوں پر ظلم کرنے والے دو آدمی, ایک ابو جہل ایک عمر, اللہ ان میں سے جو تجھے بہتر ہو اس کو اسلام کی توفیق دے. اللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ مسلمان ہو گئے, ایسے تاریخ کی کتابوں میں لکھے. دیکھو کتنی باتیں بتائیں, ہمیشہ بتاتے ہماری گناہ کی سزا ملتی, ہماری گناہ کی سزا ملتی ہے, معمولی سزا, اصلی سزا تو آخر میں تمہیں ملنے والی ہے. لہٰذا میرے بھائیوں بہنوں, اللہ کی باتوں کو سمجھو, سوچو, سیکھو, اس پر عمل کرو. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری پریشانیوں کو دور کرے, ہماری تکلیفوں کو دور کرے, اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے, اللہ تعالیٰ دین کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ بارش برسائے, اللہ تعالیٰ ساری تکلیفوں کو دور کرے, اللہ تعالیٰ جب تک رکھے مسلمان بنا کے رکھے, جب ایمان خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا انه الغفور الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله. الحمد لله الذي صمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين.
اللهم اغفر من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم اسقنا غيثا مغيثا، مريعا مريعا، عاجلا غير آجل، نافعا غير ضار، واجعل ما أنزلت علينا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم اصح عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك، واحي بلدك الميت. اللهم اسقنا غيثا مغيثا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا، اللهم اسقنا، اللهم ارحمنا، اللهم اسقنا. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اذل الشرك والمشركين، اللهم اذل الشرك والمشركين، اللهم قبل المسلمين، اللهم وفقهم للعمل بما فيك الكتاب والسنة يا أرحم الراحمين. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر.